हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू खुद बिफॉर्मा क्लासेस। तो स्टूडेंट, आशा करते हैं कि आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे से स्टडीज कर रहे होंगे और जितने भी पुरानी वीडियो लेक्चर हमारे आ चुके हैं वो भी आप देख चुके होंगे और आज के इस न्यू लेक्चर के लिए आप बिल्कुल रेडी होंगे। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर है वो हमारा 3 टॉपिक पे बेस्ड है। ठीक है, 3 टॉपिक पे बेस्ड है। पहला तो है इसमें कार्डियक साइकिल, जो आप पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ चुके हैं। उसके बाद है हार्ट साउंड, ये भी आप पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ चुके हैं। और नेक्स्ट है हमारा कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट। कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट जो है आज का न्यू टॉपिक है, जिसको हम इन तीनों टॉपिक को एक ही टॉपिक के अंदर पढ़ने वाले हैं। और साथ ही साथ आपको कुछ नया भी सीखने को मिलेगा कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट। लेकिन जो कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट है ये आपका सिलेबस में इंक्लूड नहीं है बेटा। ठीक है, ये आपका सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, जो एज पर पीसीआई जो सिलेबस आता है उसमें इंक्लूडेड नहीं है। लेकिन जो आपकी बुक्स हैं उसमें इंक्लूडेड है और ये टॉपिक आपका आगे आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। कहीं ना कहीं वो एनाटॉमी में भी आएगा और आपको फार्माकोलॉजी में भी ये टॉपिक पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली आपको ये पढ़ने को मिलेगा। तो इसलिए आपका जो बेसिक है, कॉन्सेप्ट है, वो क्लियर रहना चाहिए। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्डियक साइकिल की। कार्डियक साइकिल क्या? तो कार्डियक साइकिल में हमने क्या पढ़ा? कार्डियक साइकिल में हमने पढ़ा कि जो हमारा हार्ट है वो क्या कर रहा है, ब्लड को पंप कर रहा है। ठीक है, ब्लड को पंप कर रहा है कहाँ? होल बॉडी। ठीक है, फ्रॉम द हार्ट, मतलब हार्ट के कारण ब्लड को पंप कर रहा है और पूरी बॉडी में ब्लड को भेज रहा है। साथ ही साथ उस ब्लड में हमारा क्या हो रहा है, ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट, जितने भी वेस्ट वगैरह है वो पूरे बॉडी में घूम रहे हैं। ठीक है, अब कार्डियक साइकिल में क्या होता था कि कॉन्ट्रैक्शन होता था, रिलैक्सेशन होता था, यानी कि जिसे हमने सिस्टोल और डायस्टोल भी कहा था। और ये पूरी प्रोसेस किस में हो रही थी? 0.8 सेकंड की हो रही थी। ठीक है, यानी कि देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, कॉन्ट्रैक्शन, आर्ट्रियम। ठीक है, आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्शन, जिसे हम कह रहे थे सिस्टोल। ठीक है, इस सिस्टोल में हमारा क्या हो रहा था, ब्लड पंप हो रहा था। ठीक है, पंप होता था आउटसाइड द, पंप होता ब्लड वेंट्रिकल में, वेंट्रिकल से आउटसाइड द हार्ट होगा। ठीक है, और उसके बाद वेंट्रिकल। तो जो हमारा कार्डियक साइकिल था उसमें हमने क्या पढ़ा था, जब आर्टरी हमारा कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उसे सिस्टोल कहेंगे, यानी कि हमारा ब्लड क्या होता है, पंप हो रहा है। तो उस टाइम पे जो हमारा वेंट्रिकल होगा ये क्या करेगा, रिलैक्स करेगा। ठीक है, ये क्या करेगा, रिलैक्स होगा, यानी कि डायस्टोल। और डायस्टोल मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्लड फिल होगा। ठीक है, आके फिल होगा। उसके बाद जब हमारा ये आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उस टाइम हमारा वेंट्रिकल रिलैक्स रहेगा, यानी कि डायस्टोल जिसे हमने कहा। और यहाँ पे डायस्टोल में क्या होता है, ब्लड वापस से आके फिल होता है। ठीक है, और सिस्टोल में ब्लड पंप होता है। तो जब हमारा आर्टरियम क्या होगा, रिलैक्स होगा, यानी कि डायस्टोल। ठीक है, तो उस टाइम पे हमारा वेंट्रिकल क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट होगा, या इसको कहेंगे हम सिस्टोल। ठीक है, इसको कहेंगे हम सिस्टोल। ठीक है, अब यहाँ से जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये ब्लड को कहाँ भेजेगा, वेंट्रिकल ब्लड को कहाँ भेजेगा? अगर राइट वेंट्रिकल की बात हो रही है तो कहाँ भेजेगा, पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, और अगर लेफ्ट वेंट्रिकल की बात हो रही है तो, अगर राइट वेंट्रिकल की बात हो रही है, अगर लेफ्ट वेंट्रिकल की बात हो रही है, लेफ्ट वेंट्रिकल की बात हो रही है तो ब्लड कहाँ जाएगा, आउटा में जाएगा। और आउटा से कहाँ जाएगा, होल बॉडी। प्रोसेस अगेन एंड अगेन रिपीट होती रहेगी। ठीक है, और जो ये सारी प्रोसेस थी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की, ये कितने में होती थी, 0.8 सेकंड में हो रही थी, है ना, 0.8 सेकंड में हो रही थी। और इसी को हम क्या कह रहे थे, कार्डियक साइकिल कह रहे थे, है ना। कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की जो प्रोसेस थी 0.8 सेकंड में प्रोसेस हो रही थी और उसी को हम क्या कह रहे थे, कार्डियक साइकिल कह रहे थे। ठीक है, तो कार्डियक साइकिल में क्या हो रहा था कि 0.8 सेकंड। ठीक है, और हमारा हार्ट कितनी बार बीट करता है, 72 टाइम, है ना, 72 टाइम बीट करता है। और तो हम क्या करेंगे, फिर मल्टीप्लाई डिवाइड करके अपना पूरा आंसर निकालेंगे, यानी कि हमारा जो 1 मिनट में जो कार्डियक साइकिल हो रहा था वो 72 टाइम हो रहा था। ठीक है, 1 मिनट में हमारा कार्डियक साइकिल कितने होते, 72 टाइम होता। तो ये थी हमारी कार्डियक साइकिल।
सिस्टोल है, ठीक है। सिस्टोल और जो डायस्टोल है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि जब सिस्टोल हो रहा है तो इसका मतलब हमारा ब्लड क्या हो रहा है, पंप हो रहा है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है हार्ट में। और जब क्या होगा, डायस्टोल यानी कि हमारा हार्ट रिलैक्स हो रहा है, रिलैक्स होने के बाद वापस से क्या होता है, ब्लड आके फिल होता है। ये हमारा कार्डियक साइकिल हो गया। अब आता है हमारा स्टेजेस। स्टेजेस आएंगे हमारे, इसे हम स्टेज ऑफ कार्डियक साइकिल भी कह सकते हैं, प्लस हम स्टेज ऑफ कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट भी कह सकते हैं। तो अब हमने पढ़ना है कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट, और उसी में आप हार्ट साउंड भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पे बेटा ये है आपका कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट का डायग्राम, ठीक है। देखो कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट जो है, अगर मैं इसको बेसिकली बताऊं तो बेसिकली कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट होता है कि जो हमारा हार्ट क्या, हमारे हार्ट में जो वॉल्व्स होते हैं, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन जो हो रहा है हार्ट में, ठीक है, और जो हमारे हार्ट में वॉल्व्स हैं वो ओपन हो रहे हैं, क्लोज हो रहे हैं, और प्लस कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन जो भी हमारी हार्ट की एक्टिविटी है, वो एक्टिविटी कहाँ से होती है, इस कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट से होती है। यानी ये क्या करता है, इलेक्ट्रिकल करंट देता है हमारे हार्ट को, जिससे क्या होता है, हमारा हार्ट मूव कर पाता है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन प्रॉपर्ली कर पाता है, ठीक है। और अगर ये जो इलेक्ट्रिकल करंट यहाँ से जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, अगर ये खराब हो जाए, ठीक है, अगर नेचुरली बॉडी में से खराब हो जाए, तो इसके लिए हमें आर्टिफिशियल जो है एक तरह से बैटरी टाइप हमें डॉक्टर के थ्रू लगवानी पड़ेगी, ठीक है। तो इसमें जो आपका सबसे ऊपर है यहाँ पे, ये होता है आपका एसे नोड, ठीक है, सबसे ऊपर आर्टरियम, ये आपके आर्टरियम ऊपर वाले, नीचे आपका वेंट्रिकल हो गया, ठीक है। ये राइट आर्टरियम, लेफ्ट आर्टरियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है, ये वेंट्रिकल हो गई, आर्टरियम हो गए। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर है, ये आपका जो है साइनो आर्टरियल नोड है, जिसे ऐसे नोड भी कहते हैं, और यही जो है आपका नेचुरल पेसमेकर ऑफ द हार्ट है, ठीक है, नेचुरल पेसमेकर ऑफ द हार्ट है। नेचुरल पेसमेकर ऑफ द हार्ट का मतलब कि ये क्या कर रहा है, यहाँ से करंट जनरेट करता है। अगर ये खराब हो गया तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें आर्टिफिशियल बैटरी डालनी पड़ेगी। और अगर इसको नहीं डालेंगे तो नीचे जो इसके जैसे यहाँ पे एवी नोड है, बंडल ऑफ लीव्स है, प्रोविंजियल फाइबर है, ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट करने की इनमें एबिलिटी होती है, बट इतनी नहीं होती कि जितनी इसके पास होती है, ठीक है। अगर इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट करेंगे तो बहुत कम मात्रा में करेंगे, यानी कि हमारी जो हार्ट बीट है वो बहुत कम हो जाएगी, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो ऐसे नोड अगर खराब हो गया तो हमें यहाँ से बाहर से आर्टिफिशियल बैटरी होती है वो डलवानी पड़ेगी। तो ये हो गया इसका बेसिक, ठीक है। तो हमने पढ़ना था स्टेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल या स्टेजेस ऑफ कंडक्टिव सिस्टम, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आता है आर्टेरियल सिस्टोल, आर्टेरियल सिस्टोल, ठीक है। आर्टेरियल सिस्टोल में क्या होता है, सिस्टोल का मतलब आपको पता है कि जब क्या हो रहा है, हमारा ब्लड पंप होता है, ठीक है। आर्टेरियल सिस्टोल में क्या होता है, नोट्स आपको पहले ही प्रोवाइड कर रहे हैं बेटा, नोट्स आपको पहले ही मिल जाएंगे। अभी जो है हम सिर्फ एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं बोर्ड पे। अगर आपको इस तरीके के मतलब यही अगर आपको लिखना है तो आप इसको अपने लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे मैं आपको बोर्ड पे बता रहा हूँ तो वैसा आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो आर्टेरियल सिस्टोल है, आर्टेरियल सिस्टोल में क्या होता है कि सबसे पहली प्रोसेस क्या चलती है हमारी, जो हमारा साइनो आर्टेरियल नोड है ये क्या करेगा, स्टिमुलेट होगा, यानी कि आर्टेरियम से ये स्टिमुलेट होगा और ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल जो करंट है हमारा उसे जनरेट करेगा, ठीक है। जब ये जनरेट करेगा तो ये कहाँ भेजेगा उसको, लेफ्ट आर्टेरियम में भेजेगा, और लेफ्ट आर्टेरियम, हाँ लेफ्ट आर्टेरियम में भेजेगा और राइट आर्टेरियम में भेजेगा, यानी कि आर्टेरियम में इसको क्या करेगा, स्प्रेड करेगा, ठीक है। जो यहाँ से ऐसे नोड है हमारा, ये करेगा इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट करेगा। जनरेट करने के बाद ये क्या करेगा कि आर्टेरियम जो है हमारा वहां पे पूरा करंट को स्प्रेड करेगा, ठीक है। स्प्रेड करने के बाद क्या करेगा कि जब स्प्रेड हुआ तो अब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा तो हमारे जो वॉल्व्स हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व जो यहाँ पे होगी और बाइकस्पिड वॉल्व जो इसे मिट्रल वॉल्व भी कहते हैं, तो वो दोनों क्या होंगे, ओपन होंगे, ठीक है। दोनों वॉल्व हमारी ओपन होंगी और जो हमारा ब्लड है वो कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा, कहाँ, वेंट्रिकल में जाएगा, ठीक है, वेंट्रिकल में जाएगा। अब वेंट्रिकल में जो करंट है उसे कौन ले रहा है, हमारा एवी नोड, ठीक है। हमारा सबसे पहले ऐसे नोड है, ये क्या कर रहा है, करंट को जनरेट कर रहा है। करंट को जनरेट करने के बाद क्या करेगा, पूरे आर्टरी में स्प्रेड करेगा। आर्टरी में स्प्रेड होने के बाद जो हमारे वॉल्व है वो ओपन होंगे और ब्लड कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा वेंट्रिकल में, ठीक है। अब जो ऐसे नोड से करंट था वो कहाँ जा रहा है, नीचे। एवी नोड उसको रिसीव कर रहा है, ठीक है। एवी नोड रिसीव करेगा और थोड़ा सा जो कॉन्ट्रैक्शन है हमारा उसको डिले कर देगा, यानी कि पूरा कंप्लीट कॉन्ट्रैक्शन आर्टरियम का ये करवाएगा, उसके बाद ही अपने जो वॉल्व्स हैं उसको बंद करवाएगा, ठीक है। तो हमारा आर्टरी का कॉन्ट्रैक्शन प्रॉपर्ली हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि हमारा एवी नोड ने सिग्नल ले लिए, तो जब वेंट्रिकल में ब्लड चले गया और आर्टरियम जो आर्टरी वेंट्रिकुलर वॉल्व है, सॉरी नोड है,
एबी नोड जिसे हम कह रहे हैं, इसमें जो हमारा करंट आ रहा है वो क्या करेगा, उसको आगे बंडल ऑफ हीज में भेजेगा। ठीक है, ये यहाँ पे नेक्स्ट है, ये है बंडल ऑफ हीज। ठीक है, ऐसे नोड, एबी नोड और बंडल ऑफ हीज। ठीक है, ये करंट यहाँ से कहाँ भेजेगा, बंडल ऑफ हीज में भेजेगा, और बंडल ऑफ हीज क्या करेगा, आगे भेजेगा करंट को पुरकिंजे फाइबर। पुरकिंजे फाइबर पूरे वेंट्रिकल में करंट का सप्लाई करेगा। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ पे। तो यही चीज में थी कि आर्टेरियल सिस्टम में क्या हो रहा है, हमारा आर्टरी में करंट जा रहा है। ठीक है, आर्टरी में करंट के जाने के बाद हमारे जो वॉल्व है, ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व दोनों ओपन हुए, ब्लड आर्टरियम से वेंट्रिकल में गया, और जो करंट है वो एवी वॉल्व, एवी नोड ने जो है रिसीव कर लिया। ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है, एक चीज और याद रखिएगा कि जो हमारा ऐसे नोड है, ये हमारा नेचुरल पेस मेकर ऑफ द हार्ट होता है। ठीक है, नेचुरल पेस मेकर ऑफ द हार्ट। एक नंबर का क्वेश्चन पूछता है नेचुरल पेस मेकर ऑफ द हार्ट, तो कौन है, साइनोआर्टरियल नोड या ऐसे नोड भी इसको शॉर्ट में कहते हैं। उसके बाद आता है वेंट्रिकल सिस्टम। उसके बाद आता है वेंट्रिकल सिस्टम। वेंट्रिकल सिस्टम में क्या होता है बेटा कि जो हमारा ब्लड वेंट्रिकल में आया था, अब जब पहले आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट हुआ, अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा, सिस्टोल का मतलब आपको पता है, तो वेंट्रिकल क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट होगा, और वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले क्या हो जाएगा कि आर्टरियम से ब्लड जब नीचे आया था, तो आर्टरियम जो वॉल्व थी हमारी वो भी तो क्लोज होंगी, तो ये दोनों वॉल्व जब क्लोज हुई तो हमारा फर्स्ट साउंड निकलता है लब का। ठीक है, जब दोनों वॉल्व क्लोज होती हैं, जो आर्टरियो वेंट्रिकुलर वॉल्व है या फिर इसे ट्राइकस्पिड वॉल्व, बाइकस्पिड वॉल्व हम कहते हैं, तो ये वॉल्व जब क्लोज होंगी तो हमारा साउंड आएगा किसका, लब का। ठीक है, जो फर्स्ट साउंड है। अब वेंट्रिकल का ब्लड आ गया, अब वेंट्रिकल में से क्या होगा, वेंट्रिकल क्लोज होंगे, सॉरी वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे, और हमारे जो वेंट्रिकल के वॉल्व होते हैं, पल्मोनरी वॉल्व और अरोटिक वॉल्व, वो क्या होंगे, ओपन होंगे। देन हमारा ब्लड कहाँ जाएगा, अरोटा और पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा। ठीक है, तो यही प्रोसेस थी यहाँ पे। वेंट्रिकुलर सिस्टम में इतना ही है कि दोनों वेंट्रिकल हमारे क्या होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ब्लड को पंप करेंगे, जिससे क्या होगा कि जो इसके नीचे वॉल्व होते हैं, पल्मोनरी वॉल्व और अरोटिक वॉल्व, दोनों ओपन होंगे, ब्लड हमारा बाहर जाएगा, और वेंट्रिकल क्या हो जाएगा, अब डायस्टॉल हो जाएगा, यानी कि वेंट्रिकल रिलैक्स हो जाएगा। और इसी बीच उसने कहा था कि उससे पहले हमारे जो ऊपर के वॉल्व थे वो क्या होते हैं, क्लोज हो जाते हैं, और जब वो क्लोज होते हैं तो हमारा जो फर्स्ट साउंड निकलता है वो निकलता है लब का। तो फर्स्ट साउंड भी यहाँ पे आ चुका है आपका। उसके बाद आपका आता है वेंट्रिकुलर डायस्टॉल। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है या स्टेज है, वेंट्रिकुलर डायस्टॉल। ठीक है, वेंट्रिकुलर डायस्टॉल। वेंट्रिकुलर डायस्टॉल में क्या होता है बेटा, डायस्टॉल का मतलब तो आपको बताइए, रिलैक्स होना होता है। इसमें क्या होगा कि हमारा वेंट्रिकल ने क्या करा था, ब्लड को कॉन्ट्रैक्ट होकर ब्लड को पंप कर दिया था। अब वेंट्रिकल डायस्टॉल यानी कि वेंट्रिकल रिलैक्स हो गए। ठीक है, अब वेंट्रिकल रिलैक्स होगा तो यहाँ पे जो वॉल्व हमारी ओपन हुई थी वो दोनों वॉल्व क्या होंगी, क्लोज होंगी, और जब वो दोनों क्लोज होंगी तो हमारा क्या साउंड निकलेगा, डब का साउंड निकलेगा। फर्स्ट यानी कि लब का साउंड, ऊपर वाले वॉल्व क्लोज हुए तो लब का साउंड, और ये दोनों वॉल्व क्लोज हुए तो डब का साउंड। ठीक है, तो ये हमारा इतना हो गया। उसके बाद क्या होता है कि जब ये वॉल्व हमारी क्लोज हो जाती है, डब का साउंड आ गया, और यही प्रोसेस जो है अगेन एंड अगेन चलती रहती है। ये हमारा कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट है। कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट में जो था हमारा इतना ही था कि यहाँ से जो है ऐसे नोड होता है, नीचे हमारा एबी नोड लगा होता है, फिर बंडल ऑफ हीज होता है, देन हमारा परकिंजे फाइबर होता है। ऐसे नोड करंट जनरेट करता है और आर्टरियम में फैलाता है। आर्टरियम क्या करेगा, करंट जो ब्लड है उसको नीचे भेजेगा, और फिर यहाँ पे जो एबी नोड है वो करंट को क्या करेगा, करंट सिग्नल जो हमारे सिग्नल्स हैं, करंट जो है उसको रिसीव करेगा। देन रिसीव करने के बाद वो क्या करेगा, बंडल ऑफ हीज में भेजेगा, और बंडल ऑफ हीज आगे करंट को सप्लाई करेगा परकिंजे फाइबर में, और यही करंट जो है हमारे हार्ट को कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की क्या देगा, एनर्जी देगा, शक्ति देगा, या करवाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे एक पॉइंट आता है जॉइंट डायस्टॉल। ठीक है, एक पॉइंट आता है यहाँ पे जॉइंट डायस्टॉल। जॉइंट डायस्टॉल का जो हमारा ये पॉइंट है, इसमें क्या होता है कि जब हमारी ये प्रोसेस हो जाती है, मतलब यहाँ से ऊपर से कॉन्ट्रैक्शन हुआ, नीचे कॉन्ट्रैक्शन हुआ, रिलैक्स हो गया हार्ट, जब ये प्रोसेस दोबारा होगी, ठीक है, उससे पहले क्या होगा कि हमारा हार्ट कुछ टाइम के लिए रिलैक्स हो जाएगा।
आर्ट्रियम भी और वेंट्रिकल भी, ठीक है, कुछ टाइम के लिए रिलैक्स हो जाएगा, उसके बाद दोबारा वो प्रोसेस होगी, ठीक है। अब ये सोचो कि जब कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन 0.8 सेकंड के अंदर में हो रहा है, ठीक है, एक कार्डियक साइकिल जब 0.8 सेकंड के टाइम में हो रही है, तो कितनी देर कितना टाइम उसे मिला होगा रिलैक्स होने के लिए? बहुत ही कम समय मिला होगा, ठीक है, बहुत ही कम समय मिला होगा। यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन हुआ, रिलैक्सेशन हुआ, यहाँ से जब ब्लड बाहर चले गया, सेमिनल वॉल जो हमारी क्लोज हो गई, तो उसके बाद क्या होता है कि जो हमारा सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा है वो ब्लड को कलेक्ट करेंगी, कलेक्ट करने के बाद हमारे हार्ट में वो आएंगी, ठीक है, आर्टरियम के थ्रू आएंगी। तो अब जो हमारी यहाँ पे जो वॉल्व होती है वो भी ओपन ही रहती है, उस टाइम ओपन ही रहती है, और जो हमारा ब्लड होता है वो आराम से हार्ट में फिल होने लगता है, और इसी फिल होने को कहते हैं पैसिव फिलिंग, ठीक है, इसी फिल होने ब्लड को, जो ब्लड इसमें फिल होगा उसे कहते हैं पैसिव फिलिंग। और ये होता है जॉइंट डायस्टोल, मतलब कि जो हमारा आर्टरियम का प्रेशर होता है वो ज्यादा होता है वेंट्रिकल के, वेंट्रिकल में कोई प्रेशर नहीं होता, वेंट्रिकल का प्रेशर बिल्कुल कम हो जाता है, जीरो नहीं होता है लेकिन कम हो जाता है। आर्टरियम में प्रेशर ज्यादा होता है और इसकी वॉल भी ओपन हो जाती है, ठीक है, तो सुपीरियर और इंफीरियर मैंने कहा आती है, मतलब ब्लड को लेकर आएंगी और आर्टरियम में लेके आती है। आर्टरियम में जब ब्लड लेके आती है तो वो ब्लड हमारा नीचे वेंट्रिकल में फिल होने लगता है आराम से, कोई प्रेशर नहीं होता, बहुत कम प्रेशर होता है, ठीक है, तो यही होता है पैसिव फिलिंग, और यही हमारा कहलाता है जॉइंट डायस्टोल, ठीक है। यानी कि जब एक बार कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन हो जाता है उसके बाद कुछ टाइम के लिए हार्ट रिलैक्स होगा, एंड अगेन वो प्रोसेस चलती रहेगी, ठीक है। और जॉइंट डायस्टोल के प्रोसेस में क्या होता है कि सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा ब्लड लेके आती है आर्टरियम में, आर्टरियम से ब्लड नीचे वेंट्रिकल में फिल होगा, लेकिन प्रेशर नहीं होगा इसमें, ठीक है, प्रेशर बहुत ही कम होगा, जीरो नहीं होगा लेकिन कम होगा, ठीक है, और इसमें वॉल्व भी ओपन रहती है, ये होता है जॉइंट डायस्टोल। तो ये आपका आज का टॉपिक था। आपको टॉपिक जरा सा भी पसंद आया हो, जरा सा भी समझ में आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अपना नेक्स्ट टॉपिक आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच।